एयरफोर्स चॉपर की इमरजेंसी लैंडिंग यहां पर करवाई गई है। ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे पर यह लैंडिंग हुई है। हिंडन एयरफोर्स गाजियाबाद से चंडीगढ़ जा रहा था चॉपर। खेकड़ा के राटोल क्षेत्र के पास चॉपर की लैंडिंग करवाई गई है। बड़ी खबर बागपत से हम आपको बता रहे हैं, यहाँ पर चॉपर की इमरजेंसी लैंडिंग हुई है। एयरफोर्स चॉपर की इमरजेंसी लैंडिंग यहां पर ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे पर करवाई गई है। जानकारी मिल रही है कि हिंडन एयरफोर्स से गाजियाबाद से चंडीगढ़ के लिए उड़ान भरी थी इस चॉपर ने, लेकिन खेकड़ा के राटोल क्षेत्र के पास इसको लैंड करवाना पड़ा है। कारण क्या है वो अभी तक साफ नहीं हो पाया है। तस्वीरें बागपत से सामने आई हैं। इस वक्त हम आपको एक्सक्लूसिव तस्वीरें दिखा रहे हैं जो कि बागपत से खेकड़ा इलाके से सामने आई है। यहाँ पर ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे पर इस चॉपर की इमरजेंसी लैंडिंग करवाई गई है। न्यूज़ 18 पर एक्सक्लूसिव तस्वीर आप देख पा रहे हैं। चॉपर की इमरजेंसी लैंडिंग हुई है। कारण क्या है वो अभी तक साफ नहीं हो पाया है। शुरुआती जानकारी यही मिल रही है कि गाजियाबाद के हिंडन एयरफोर्स स्टेशन से इस चॉपर ने उड़ान भरी थी, चंडीगढ़ जाना था, लेकिन बागपत में इमरजेंसी लैंडिंग करवानी पड़ी है। शहजाद हमारे साथ जुड़ चुके हैं। शहजाद, क्या जानकारी है? देखिए अमित, जो प्रथमदृष्टया जानकारी मिल रही है, ये जो है वायुसेना का चॉपर है और हिंडन एयरबेस से जो है इसने उड़ान भरी थी चंडीगढ़ के लिए। तकनीकी खराबी उसके बाद इसमें आ गई और इसको जो है खेकड़ा थाना क्षेत्र के ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे पर लैंडिंग किया गया है। इसमें 3 लोग सवार थे जो सकुशल है। जब इसमें तकनीकी खराबी आई तो उसके बाद स्थानीय पुलिस को इसकी सूचना दी गई, जिसके बाद पुलिस मौके पर पहुंची और ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेस में जो ट्रैफिक चल रहा था उसको रुकवाया गया और उसके बाद इस चॉपर की इमरजेंसी लैंडिंग की गई। इसका नाम चीता बताया जा रहा है और उसमें 3 लोग सवार थे, 2 पायलट और एक अन्य। जी ठीक है, आप बने रहे हमारे साथ। एक बार फिर से हम दर्शकों को बता दें, तकनीकी खराबी के चलते इमरजेंसी लैंडिंग करवाई गई है। हमारे संवाददाता शहजाद ये बता रहे हैं कि जैसे ही इस बात की जानकारी मिली कि कुछ तकनीकी खराबी है चॉपर में, फौरन ही आवाजाही ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे पर रोकी गई और उसके बाद इस चॉपर की इमरजेंसी लैंडिंग करवाई गई है। बताया जा रहा है कि गाजियाबाद के हिंडन एयरफोर्स स्टेशन से इस चॉपर ने उड़ान भरी थी, चंडीगढ़ जाना था, लेकिन बीच रास्ते में तकनीकी खराबी आ गई। इस वजह से इसको हाईवे पर ही लैंड करवाना पड़ा है। तकरीबन कितने बजे का ये पूरा मामला है शहजाद? देखिए अब से लगभग 20 मिनट पहले की ये घटना है। 20 मिनट पहले इसने इंडियन एयरबेस से उड़ान भरी थी और लगभग 4-5 किलोमीटर के बाद उड़ने के बाद ही इसमें तकनीकी फॉल्ट हुआ। तकनीकी फॉल्ट होने के बाद जो इसमें पायलट थे वो इसको ऊपर हवा में घुमाते रहे और उन्होंने जो है स्थानीय एयरबेस को इसकी सूचना दी, क्योंकि अगर हम इसको इमरजेंसी वो उतार देते तो ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे पर लगातार ट्रैफिक चल रहा था, बड़ी घटना यहाँ पर हो सकती थी। लेकिन वो इसको ऊपर उड़ाते रहे ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे के आसपास। और जो हिंडन एयरबेस पड़ता है बागपत गाजियाबाद की सीमा में, उसकी पायलट ने वहाँ सूचना दी और सूचना देने के बाद जो है ट्रैफिक जाम कराया गया। उसके बाद इसकी जो है इमरजेंसी लैंडिंग हुई। ठीक है शहजाद, बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, जानकारी तक पहुंचाने के लिए। रुक रहे एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द लौटेंगे कुछ और खबरों के साथ।